हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं एक देसी नुस्खा जो कि सर्दी और खांसी के लिए बहुत बहुत ज़्यादा चमत्कारी है और ये खासकर बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है। उसके लिए हमें चाहिए है लहसुन और शहद। हमने गैस को चालू किया, तवे को गरम किया और इस पर हम डाल देंगे लहसुन। ये लहसुन हमें इतना गरम करना है कि काला पड़ जाए। लहसुन हो रही है गरम और इसको हम थोड़ा थोड़ा चला देंगे और इसे हमें अभी और गरम करना है। ये भुन गया है लहसुन, ये लहसुन भुन गया है और इसे अब हम पीस लेंगे। मैं इसे पीस रही हूँ चकले बेलन में, आप देख लें अकॉर्डिंगली कैसे पीसना है। ये बन गया है पाउडर और इसको मिला लेंगे अब हम शहद में। 1 चम्मच